हेलो दोस्तों, आज का टॉपिक है मलिर मंडी खूबसूरत बछड़ियाँ। तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। ये हमारी पहली बछड़ी मलिर की आपके सामने है। ये ज़ुहैब की आड़त पे खड़ा है ये माल मलिर मंडी के अंदर। इसमें से कुछ जानवर बिक भी चुके हैं, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। टोटल 4-5 बछड़ियाँ हैं ये, आपको बहुत मज़ा आएगा। और जो बछड़ी के शौकीन हैं वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि उनको अच्छी अच्छी बछड़ियों की वीडियोस और बछड़ों की भी वीडियोस इंशाल्लाह आती रहेंगी। तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो बछड़ी चेक करें कैसी है और कमेंट में बताएं आपको कौन सी बछड़ी ज़्यादा पसंद आई है। चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें। ऐसी बछड़ियों पे दिल आ जाता है माशाल्लाह। अल्लाह पाक सबको ऐसी कुर्बानी करने की तौफीक अता फरमाए।